सो दोस्तों ब्लूटूथ स्पीकर में इस तरीके से साउंड प्रॉब्लम आए तो कैसे रिपेयर करना है इस वीडियो में आपको सारी चीज़ बताऊंगा। दोस्तों इसको ऑन करते हैं तो इसका जो स्पीकर का साउंड है वो नहीं आ रहा है। देखिए ऑन हो चुका है लेकिन स्पीकर का जो साउंड है वो नहीं आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है सारी चीज़ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। प्लीज़ मेरे वीडियो को फासला देखते रहे। दोस्तों इसका स्क्रू को आपको दोस्तों कैसे पहचानना है तो इसके पीछे के साइड आपको स्क्रू देखने को मिलेगा। इसका जो टेप है इसको हटाएंगे। इस तरीके से हटाने के बाद आपको 4 स्क्रू यहाँ पर देखने को मिलेगा। 4 स्क्रू को फटाफट करके खोल लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से जैसे 4 स्क्रू खुलेंगे, खोलने के बाद आपको दोस्तों इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर देखिए जैसे मैं यहाँ पर खोला हूँ इसका जो स्पीकर का कनेक्टर है यहाँ पर देखिए टूट गया है। यहाँ पर टूट नहीं गया है, इसका जो लेग है यहाँ पर थोड़ा सा लूज है मुझको लग रहा है। तो यहाँ पर घुसा कर देखते हैं इस तरीके से यहाँ पर देखिए पूरा लूज है। तो यहाँ पर इसको टाइट कैसे करेंगे, फेविक्विक से यहाँ पर आपको दोस्तों लगाने के बाद आपको यहाँ पर फेविक्विक से चिपका देना है। ठीक है, तो मैं फेविक्विक ले लेते हैं, यहाँ पर लगा देते हैं। लगाने के बाद जिस तरीके Welcome to Rock Light Bluetooth mode.